नमस्कार, न्यूज वेब चंडीगढ़ में आप सबका स्वागत है। मैं हूं शिव गौतम। जैसे जैसे गर्मी और स्कूल में छुट्टियां पड़नी शुरू हो गई हैं, तो पर्यटक हिमाचल की तरफ रुख कर रहे हैं। 2 दिन पहले रोहतांग पास में सड़कों पर भारी वाहनों का जाम लग गया और उसी दिन रोहतांग पास पर हल्की बर्फ और बरसात हुई, जिसका लोगों ने खूब आनंद उठाया। तो आइए आपको दिखाते हैं हमारे कुल्लू संवाददाता की एक रिपोर्ट।